हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू खोज इंडिया। मैं हूं चंदन। टीवीएस का लेटेस्ट लॉन्च टीवीएस इंटॉर्क 125 सीसी का स्कूटर है, मोस्ट पावरफुल। मैंने जो लास्ट वॉक अराउंड बनाया था, मैं तभी आपको प्रॉमिस किया था कि ये जब भी शोरूम तक डिलीवर हो जाएंगे मैं आपको एक टेस्ट राइड दिखाऊंगा, इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाऊंगा और इसका प्राइस अपडेट आपको दे दूंगा। तो ये शोरूम में आ गया है, तो चलिए इसी वीडियो में हम वही देखेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं थैंक यू देना चाहता हूँ मिस्टर सुजन जी को। सुजन जी फ्रॉम ओ मोटो, थैंक यू सर, आपने बहुत कोऑपरेट करते हैं हमेशा, इसीलिए ये वीडियो पॉसिबल हुआ है। और मैं खोज इंडिया का 2 फैमिली मेंबर है, उनको भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। एक है मिस्टर कौशिक दास, थैंक यू बॉस, और एक है मिस्टर हसन राजा, थैंक यू बॉस। तो एक्चुअली अकेले कुछ नहीं होता, जब एक टीम, एक फैमिली, परिवार एक साथ काम करते हैं तभी हमें आगे बढ़ने का मौका मिलता है। तो थैंक यू कौशिक एंड हसन रजा। तो चलिए सबसे पहले सुनते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट। और ये जो स्कूटर है टीवीएस का लेटेस्ट लॉन्च 125 सीसी टीवीएस इंटॉर्क। मैं एक बार और आपको ये इंजन के बारे में बता दूं। ये है 124.79 सीसी 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड 3 वाल्व OHC CVTi BS4 इंजन इस स्कूटर में है। और जो मैक्सिमम पावर है ये है 9.4 PS एट द रेट 7500 RPM और मैक्सिमम टॉर्क 10.5 न्यूटन मीटर एट द रेट 5500 RPM। सेल्फ और किक दोनों स्टार्टिंग मैकेनिज्म के साथ फर्स्ट टाइम इन इंडिया ये स्कूटर में इंजन किल स्विच भी है। और जो मैक्सिमम स्पीड है ये है 95 किलोमीटर पर आवर और 0 to 60 9 सेकंड के अंदर आ जाएंगे। चलिए सुनते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट। तो देखा ना आपने, बहुत ही जबरदस्त साउंड है। मुझे पर्सनली ये साउंड एग्जॉस्ट नोट जो साउंड है बहुत ही बढ़िया लगा, बहुत ही अच्छा लगा, काफ़ी हैवी है। और अब देते हैं इसका एक टेस्ट राइड। मेरे पास कोई एक्शन कैमरा नहीं है गोप्रो जैसे कि मैं आपको 1-2 किलोमीटर राइड करते हुए वो दिखा सकूँ। मैं आगे ज़रूर कोशिश करूँगा कि ये एक्शन कैमरा लेने के लिए। तो मैं अपना जो कैमरा है वो दूसरे के हाथ दे दिया और मैंने एक छोटा सा टेस्ट राइड लिया है, इसका ब्रेकिंग, इसका टर्निंग रेडियस और इसका पावर पिकअप, ये सब देखने के लिए। चलिए पहले देखते हैं, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। देखा ना आपने, मुझे मालूम है मुझे एक एक्शन कैमरा चाहिए, तो मैं लेने की कोशिश करूंगा ताकि मैं जब भी टेस्ट राइड लूँ आपको वो लाइव दिखा सकूँ। लेकिन देखते हैं कितना जल्दी मैं ले पाता। और अब बात करते हैं मेरा एक्सपीरियंस। ये स्कूटर में जो पावर है, जो पिकअप है, इनिशियल जो पिकअप है बहुत ही बढ़िया है।
मैं माइस्ट्रो 110 सीसी का स्कूटर राइड कर रहा हूँ, मेरे पास है, आप जानते ही है। लेकिन इस स्कूटर में 125 सीसी ये स्कूटर में टीवीएस इंटॉर्क बहुत ही पिकअप ज़बरदस्त है। इनिशियल जो पिकअप है, माइंड ब्लोइंग पिकअप है इसका, और हैंडलिंग आसानी है, कंफर्टेबल हैंडलिंग है। लेकिन जो टर्निंग रेडियस है उसमें थोड़ा ये रेडियस मुझे ज़्यादा लगा। टर्निंग में वैसा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन रेडियस मुझे थोड़ा ज़्यादा लगा, तो ये एक बात है। और ब्रेक, इस स्कूटर में कोई सिंक ब्रेक, टीवीएस का जो पेटेंट सिंक ब्रेक होते इस स्कूटर में नहीं है। तो बाएं तरफ ब्रेक मारने से दोनों ब्रेक एक साथ काम नहीं करेगा। आपको जब भी पैनिक ब्रेक या आपको अचानक ब्रेक मारना पड़े तो आपको दोनों ब्रेक, लेफ्ट और राइट दोनों ब्रेक एक साथ दबाना पड़ेगा। तो सिंक ब्रेक क्यों नहीं दिया मुझे पता नहीं, लेकिन सिंक ब्रेक नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने पैनिक ब्रेक मारा, आपने देखा ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर सिंक ब्रेक होता तो कॉन्फिडेंस, ब्रेकिंग के ऊपर कॉन्फिडेंस और भी बढ़ जाता। ये रेडियस को छोड़ के बाकी जो पिकअप, जो पावर है, जो ब्रेकिंग है, ब्रेकिंग मुझे ठीक ठाक लगा, एवरेज लगा। और लेकिन पिकअप इसका माइंड ब्लोइंग है और सीटिंग पोजीशन काफ़ी अच्छा है। राइड करते हुए काफ़ी कंफर्टेबल महसूस हुआ। हैंडलिंग में कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर तो माइंड ब्लोइंग है विथ 55 फीचर्स, वो देखने की लायक है। बहुत ही बढ़िया है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, फर्स्ट टाइम इन इंडिया। मोबाइल से आप कनेक्ट कर सकते हो, तो ये राइडिंग कंफर्ट ठीक ठाक है, अच्छा लगा। लेकिन पिकअप मस्त है, बहुत बढ़िया है, सुपर है। और अब बात करते हैं इसका प्राइस। ऑन रोड प्राइस इन कोलकाता जो है ये है 71,500 रुपीज़ ऑन रोड प्राइस इन कोलकाता, विथ डिस्क ब्रेक, फ्रंट डिस्क ब्रेक। कोई ड्रम ब्रेक वेरिएंट आपको नहीं मिलेगा, अच्छा है। तो 71,500 रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। हाँ, 500 to 1,000 रुपीज़ तक आई थिंक इधर उधर होगा, शोरूम टू शोरूम वेरी करेगा, लेकिन फिर भी अप्रॉक्सीमेट प्राइस यही है। ओ मोटो में तो यही प्राइस है, मुझे यही प्राइस मिला है 71,500 रुपीज़। अच्छा प्राइस है, ठीक ठाक। मुझे तो ये प्राइस काफ़ी रिजनेबल लगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था एक ओवरऑल एक्सपीरियंस। लेकिन मैं अभी कंफ्यूज हूँ होंडा ग्रेजिया और टीवीएस इंटॉर्क के बारे में। दोनों में से अगर मुझे चूज़ करना है तो कौन सा लूँ, ये मुझे एक कन्फ्यूजन लगा। क्योंकि होंडा ग्रेजिया में जो हेडलैम्प है वो एलईडी है, इसमें एलईडी DRL है, लेकिन हेडलैम्प एलईडी नहीं है। लेकिन इसमें 55 फीचर के साथ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, जो होंडा ग्रेजिया में नहीं है। होंडा ग्रेजिया में फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, लेकिन इतना फीचर के साथ नहीं है। और जो टेल लैम्प है ये इंटॉर्क में मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। लेकिन फिर भी मैं आपको डिटेल्स, मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, मैं आपको डिटेल्स एक कंपैरिजन वीडियो दिखाऊंगा। इसका पावर, इसका पिकअप, इसका जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है, और जो मुझे ओवरऑल जो एक्सपीरियंस हुआ है। मैंने होंडा ग्रेजिया का भी टेस्ट राइड आपको दिखाया था। तो मैं आपको बहुत जल्दी ये दोनों स्कूटर का एक कंपैरिजन वीडियो आपको ज़रूर दिखाऊंगा, थोड़ा टाइम दीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक्स बटन पे दबा दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये शेयर भी कर दीजिए। और ये खोज इंडिया एक फैमिली है, अगर आपने अभी तक ये फैमिली का एक हिस्सा नहीं बना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑन रखिए, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। ये वीडियो मैं बहुत जल्दी आपको इसीलिए अपलोड कर दिया क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़रूरी था आपको देने के लिए, इसीलिए। तो थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। बहुत जल्दी मुलाकात होंगे अगले वीडियो में। और हाँ, राइड करते वक्त अपना हेलमेट पहनना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्दी। जय हिंद, वंदे मातरम।